ये जो दरवाज़ा कहते हैं कि इसे सिर्फ हाथी लोग आके खोलते थे, पर देखते हैं, मैं ट्राई करता हूँ, अगर खुल सके तो खुल जाएगा। पता नहीं मेरे हाथी की ताकत है या नहीं, पर ये दरवाज़ा तो मुझसे बंद हो गया। दिस इज विवेक। थैंक यू। वीडियो तो नहीं देख पाएगा तू आज। पकड़ो। अब मैं ट्राई करता हूँ कि ये मैं बंद कर सकता हूँ कि नहीं। लेट्स सी। कैसा लगा आपको? काफ़ी काफ़ी ज़ोर लगाना पड़ता है। आई थिंक ये काफ़ी ज़ोर लगाया मैंने, मतलब आई थिंक अब मुझे खाना खाना पड़ेगा। चलो खाना खाने चलते हैं। ओके बाय। कैसे ऑफ करते हैं? वही